तो दोस्तों अगर आप लोगों को ऐसे कोई कुत्ते घूमते हुए दिखते हैं इतने भूखे प्यासे, तो उनको कुछ खिला पिला दिया करो। मैं इधर मैं जा रहा हूँ बिस्कुट लेने इसके लिए। देखो ये कुत्ता दिखाइए, हाँ ये कुत्ता है बेचारा, इसने कई दिनों से कुछ खा नहीं रखा है, इन्होंने कई दिनों से कुछ खा नहीं रखा है, तो अब मैं इसके लिए कुछ लेके आ रहा हूँ। देखो तो दोस्तों ये है डॉगी, इसलिए ऐसे बिस्कुट लेके आओ और इसको ठीक से खिलाओ, क्योंकि हमने इन कुत्तों को ही खिलाना। हमारे ऊपर करो ना यार, हमारे अलावा इनको कौन खिलाएगा, क्योंकि हम एक कुत्ते बहुत प्यारे हैं। ठीक है, अब इसको बिस्कुट खाएंगे हम। बन गई वीडियो, बन गई। अरे साले तेले लगे बिस्कुट, तो भाई हम खाएंगे बिस्कुट। भाई हट हट, साले वीडियो बन गई, काम करता हूँ, हट यहाँ से।